iPhone sound problem. How to fix speaker low sound issue एन iPhones. आवाज़ बहुत कम आ रहा है। जब भी फ्रेंड्स आप लोग आईफोन में किसी से कॉल पे बात करते हो या फिर आप लोग सॉन्ग या फिर कोई वीडियो प्ले करते हो तो ऐसी स्थिति में होता क्या है, जो आपकी आईफोन में साउंड है काफ़ी ज़्यादा आपको स्लो सुनाई दे रहा है और काफ़ी कम आवाज़ आ रहा है। तो इसे कैसे ठीक करना है, आइए उस चीज़ के बारे में जानता हूँ। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आज की इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। आपकी गाइस यहाँ से आवाज़ आ रही है बहुत ही धीरे धीरे या फिर गाइस आवाज़ आ ही नहीं रही है सॉन्ग की, तो आपको ऐसी स्थिति में क्या करना है। सबसे पहला काम आपको ये करना है, ऑफिशियली आईफोन ओपन करना है। सेटिंग, आईफोन की सेटिंग्स ओपन करने के बाद में नीचे की साइड में आना है, स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है। आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, आपको जनरल वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। सॉफ्टवेयर अपडेट पे आना है। सबसे पहले चेक करना है आपका आईफोन अपडेट मांग रहा होगा, तो एक न्यू लेटेस्ट वर्जन के साथ में अपडेट करना है। अपडेट आपने कर लिया है, उसके बाद में बैक आना है। बैक आने के बाद में आपको एक बार यहाँ से साइड में ये आपका साइलेंट बटन देखना है, यदि आपका अनेबल है तो आपको इसको बंद करना है। ठीक है, साइलेंट को टर्न ऑफ करना है। उसके बाद में नीचे की साइड में आना है, साउंड एपनेट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है और यहाँ से ये वॉल्यूम देखना है, आपका कम होगा तो आपको यहाँ से फुल करना है। ये यहाँ से फुल होगा वो अलग चीज़ है, लेकिन यहाँ से आपको इसको फुल करना है। फुल करने के बाद में आपका काम है यहाँ से कंप्लीट हो चुका है। अब फ्रेंड्स आपको क्या करना है, ऑफिशियली गाइस यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद में आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो आपको नीचे की साइड में आना है, फेस आईडी एंड पासवर्ड वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा, नीचे की साइड में आना है। आपको यहाँ पे ये जो ऑप्शंस हो गया जिसका नाम है अथेंटिकेशन अवेयर फीचर्स, तो आपको इस ऑप्शंस को बंद करना है। ये यदि आपका अनेबल होगा तो आपको यहाँ से इसको डिसेबल कर देना है। डिसेबल करने के बाद में आपका काम है यहाँ से कंप्लीट हो चुका है। ओके, उसके बाद कि फ्रेंड्स जैसे आप लोग ऐसे यहाँ से इतना काम करते हो, अटेंशन अवेयर फीचर्स को बंद करते हो, आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद में अब जो मेन काम आपको वही करना है, वो ये होने वाला है, आपको इधर की साइड में आना है। अब जो आपके आईफोन्स के स्पीकर्स हो गए, ठीक है, इसको गाइस यहाँ से अच्छे से आपको साफ कर लेना है। कोई भी चीज़ से या फिर ब्रश से आपको यहाँ से अच्छे से साफ कर लेना है, फिनिश करना है। ओके, हाउ टू क्लीन योर आईफोन्स स्पीकर्स, आपके अपने आईफोन को स्पीकर्स को क्लीन कर लीजिएगा। क्लीन करने के बाद में आपका काम है यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद में आपको जनरल्स पे जाना है, वहीं पे नीचे की साइड में आना है, ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन पे क्लिक करना है, रीसेट पे क्लिक करना है। अब आपको कहीं सारे सेटिंग मिल जाएंगे जो कि रीसेट करने की, तो आपको कहीं ना कहीं जो मैं आपको तरीका बताया उसे फॉलो करना है और सेटिंग को बाद में रीसेट कर सकते हो अगर प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती। और लास्ट में एक काम ये करना है, बोलिए अप बटन दबाना है, डाउन बटन दबाना है, पावर बटन पे प्रेस करना है, लोगो आएगा तब आपको छोड़ना है। ठीक है, एप्पल का लोगो आ चुका है, अब आपको थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद में लास्ट में आपको एक और काम करना है, मैं आपको बता देता हूँ। आपको इधर की साइड में आना है, एक्सेसिबिलिटी पे आना है, नीचे की साइड में आपको चले आना है। आपको यहाँ से कई सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, आइडियो वर्चुअल वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे एक सेटिंग्स मिल जाएगी, मेनू आइडियो, ये सेटिंग्स यदि आपकी गाइस यहाँ से टर्न ऑन होगी तो आपको यहाँ से बंद कर दीजिएगा। ओके, इतना काम करने के बाद में आपका काम है यहाँ से कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद में आप सही दोस्तों को आपको इधर की साइड में आना है, साउंड एंड हैपनिट्स वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। नीचे की साइड में वॉल्यूम लिमिट का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको फुल पे सिलेक्ट कर देना है। ठीक है, और यहाँ से इसको बंद कर दीजिएगा। आपका सारा काम है यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा, आपके आईफोन में फुल्ली तरीके से आवाज़ ही आना स्टार्ट हो जाएगा। यदि फिर भी नहीं आता है तो इसके लिए आपको सर्विस सेंटर पे जाना है, आपको अपने आईफोन के स्पीकर्स को दिखवा लेना है, क्योंकि इसके अंदर फॉल्ट होगा यदि ये प्रॉब्लम आपकी फिक्स आउट नहीं होती तो। थैंक यू सो मच।